हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप घरेलू नुस्खा आजमा कर खांसी के लिए रामबाण दवाई बना सकते हैं। ये एक बहुत ही आजमाया हुआ नुस्खा है और चाहे बड़ा हो बच्चा हो, सब हर कोई इसे अपने उपयोग कर सकता है। पहले आप तुलसी के पत्ते ले लीजिए इस तरह के, ये देखिए, और उसमें बीज भी होता है। ये अगर चाहे तो आप बीज भी उसके ले सकते हैं साथ में। अपने आवश्यकताओं के अनुसार जितना आप बनाना चाहते हैं कि 1 गिलास जूस बनाना है या फिर आधा गिलास बनाना है, उस हिसाब से लीजिए। फिर आपको थोड़ा सा काफ़ी मात्रा में लेके इसे आपको पानी के साथ उबालना है। कम से कम आपको ये 10 से 15 मिनट तक उबालना है। उसमें आप थोड़ा सा नमक भी मिला सकते हैं। इस टाइप में नमक थोड़ा सा एक पीने में हल्का सा कड़वाहट होगा, और जो इसमें से जो पानी निकलेगा उबालने के बाद, वो उसका कलर कुछ तरह का ऐसा होगा। ये देख लीजिए, ये 15 मिनट हमने उबाल रखा है। उसके बाद ये कलर ऐसा हो गया। ये आप पी लीजिए खाली पेट, या फिर सुबह या खाना खाने के बाद दिन में 2-3 बार पीजिए। और थोड़ा सा चाहे तो अगर आप इसमें शहद मिलाएंगे तो थोड़ा सा और ज़्यादा इसमें फ़ायदा करेगा, ज़्यादा असरदार सिद्ध होगा। ठीक है दोस्तों, इस नुस्खे को आजमाइए और खांसी से जल्दी राहत पाइए। ये एक असरदार खांसी के लिए बहुत ही असरदार नुस्खा है। इसे आप घर पे किसी भी आसानी तरीके से बना सकते हैं, बस तुलसी का पत्ता चाहिए। ठीक है दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपको हर एक आयुर्वेदिक नुस्खा बताता रहता हूँ आपके हेल्थ को ध्यान रखते हुए। ठीक है दोस्तों, नमस्कार। आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो।